हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ऑफ नॉलेज में। दोस्तों मैं चंदन कुमार। दोस्तों ये मैं साइंस का पार्ट 1 लेकर आया हूं, जो आपके आने वाले सभी एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प करेगी दोस्तों, जैसे एनटीपीसी, ग्रुप डी, बिहार एसआई, फॉरेस्ट गार्ड इत्यादि में दोस्तों तो चलिए आइए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आइए हम लोग पहला क्वेश्चन का शुरू करते हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए आप लोग बताइए दोस्तों, निम्नलिखित में कौन वायु प्रदूषण नहीं है, आप लोग बताइए। चलिए दोस्तों, आशा करता हूं कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा जी दोस्तों, CO2, ठीक है दोस्तों, CO2, ठीक है। क्या है ये? वायु प्रदूषण नहीं है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 दोस्तों, आप लोग बताइए प्रथम जीव की उत्पत्ति कैसे हुई, आप लोग बताइए। प्रथम जीव की उत्पत्ति कैसे हुई दोस्तों, आप लोग बताइए। चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे दोस्तों। इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही से दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। जल में, कहाँ दोस्तों? जल में प्रथम जीव की उत्पत्ति हुई थी, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है दोस्तों। आप लोग बताइए जस्ते को एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि में क्या कहते हैं, आप लोग बताइए। दोस्तों अगर वीडियो ज़्यादा स्पीड लगता हो तो आप वीडियो को स्किप नहीं करें दोस्तों, वीडियो को पॉज करके वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, तीसरा नंबर, आप लोग बताइए जस्टे को एक बर्तन पर विद्युत लेपन की विधि क्या कहलाता है। चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर कमेंट बॉक्स में दिए होंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्या दोस्तों? बर्तन को ऋण ध्रुव और शुद्ध जस्ते को धन ध्रुव बनाया जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये है क्वेश्चन नंबर 4 दोस्तों। अगर आपको ये समय पर्याप्त ना लगता हो तो आप वीडियो को पॉज करके आंसर को दे सकते हैं दोस्तों। सारे क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा दोस्तों, ताकि मैं जान सकूं कि आप लोग कितना आंसर किए हैं, ठीक है दोस्तों। चलिए 4 नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग। जैसे देखिए, जीव की उत्पत्ति जीव से ही होती है, यह कथन किसका था, या इस कथन का सत्यापन किसने किया, आप लोग बताइए दोस्तों। दोस्तों मैं क्वेश्चन को एक बार पढ़ देता हूँ, उसके बाद आप लोग पढ़ कर ही आंसर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन में ही छिपा हुआ रहता है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। चलिए आंसर दीजिए आप लोग, इन चारों में से कौन सा आंसर सही हो जाएगा। चलिए आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर दिए होंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या दोस्तों? देखिए इसका टेढ़ा नाम है ओपेरिन्नी, ओपेरिन्नी। साइंस का थोड़ा टेढ़ा नाम होता है दोस्तों, इसलिए थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी ठीक था, ओपेरिन्नी। चलिए क्वेश्चन नंबर 5, आप लोग बताइए दोस्तों, वायु में कौन सी नोबेल गैस नहीं होती है, आप लोग बताइए। चलिए आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्या दोस्तों? रेडॉन। क्या दोस्तों? रेडॉन, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अगर वीडियो में कोई त्रुटि लगता हो, ये वीडियो कैसा लगता हो, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ताकि कोई त्रुटि हो तो अगले वीडियो में जो भी त्रुटि है उसको सही कर सकूँ, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 6 नंबर, आप लोग बताइए दोस्तों, पौधे के किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त किया जाता है, दोस्तों आप लोग बताइए। पौधे के किस भाग से कॉफ़ी प्राप्त किया जाता है दोस्तों। इसमें सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसलिए वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, बीजों से। क्या दोस्तों? कॉफ़ी किससे प्राप्त किया जाता है? बीजों से। जी दोस्तों, आप लोग सही सुने हैं, बीजों से, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 7, आप लोग बताइए दोस्तों। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप लोग रेड कलर का बटन होगा सब्सक्राइब, उसको सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूं आपके मोबाइल में सबसे पहले पहुंच जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए 7 नंबर क्वेश्चन, आप लोग बताइए शुष्क बर्फ क्या होता है। इन चारों में से कौन सा आंसर सही हो जाएगा दोस्तों, आप लोग बताइए। शुष्क बर्फ क्या होता है।
चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ठोस कार्बन डाइऑक्साइड शुष्क बर्फ होता है, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 आप लोग बताइए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 8, दूरदृष्टि निवारण के लिए कौन सा लेंस काम आता है? आप लोग बताइए दोस्तों। चलिए आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। दूरदृष्टि निवारण के लिए कौन सा काम आता है लेंस दोस्तों? तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ से थोड़ा सा आप लोग को टाइम लेना चाहता हूँ। दोस्तों देखिए, दूरदृष्टि और निकट दृष्टि के लिए हरदम हम लोग को प्रॉब्लम खड़ा होता है। ठीक है दोस्तों, इसको मैं आज प्रॉब्लम को सोल्व कर देता हूँ। ठीक है दोस्तों, कैसे? देखिए, दूर आप लोग कहने से लग रहा है दूर, ऊ यानी कि ऊ, दूर, ऊ जब दूर होता है दोस्तों तो ऊ के लिए इशारा किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो दूर से उतल। और रही बात नज़दीक के लिए कि निकट दृष्टि वस्तु को निवारण के लिए कौन सा लेंस काम आता है? तो देखिए दोस्तों, निकट यानी कि अवतल, यानी कि अवतल लेंस काम आता है। ठीक है दोस्तों, तो अवतल यानी कि जब नज़दीक वस्तु कोई रहता है उसको बोला जाता है आओ, आओ यानी कि आओ इधर, इसलिए अवतल। और दूर वस्तु के लिए उत्तर, यानी कि उत्तर मने ऊ, अवतल मने ई यानी कि आने वाला। ठीक है दोस्तों, इसलिए इसका क्या होता है दोस्तों? इसका दूरदृष्टि निवारण के लिए ऊ से उत्तर। ठीक है, और नज़दीक के लिए अवतल। ठीक है दोस्तों, ये लेंस नहीं, और अवतल दर्पण नहीं, अवतल लेंस। ठीक है दोस्तों, अवतल लेंस, ये सही हो जाएगा। ठीक है, आशा करता हूँ कि आप लोग को समझ में आया होगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर 9 आप लोग बताइए दोस्तों। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन खून के जमने में आवश्यकता होती है? आप लोग बताइए दोस्तों। ये काफ़ी रोमांटिक क्वेश्चन है दोस्तों, आप लोग बताइए। ये सारे को याद होगा। चलिए, आशा करता हूँ कि ये सारे लोग आंसर सही दिए होंगे दोस्तों। आप लोग बताइए। चलिए मैं बताता हूँ। 9 का आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी क्या दोस्तों? विटामिन के। विटामिन के की कमी से शरीर में जो खून होता है दोस्तों वो जम जाता है। ठीक है दोस्तों, जमने में सहायता करता है। ठीक है दोस्तों, अगर आपके शरीर में विटामिन के की कमी हो जाएगा तो आपका बहाव, जैसे हाथ पैर या कहीं कट जाएगा दोस्तों, तो आपका बहाव नहीं रुकेगा। इसीलिए विटामिन के का होना आवश्यक है दोस्तों। विटामिन के जब नहीं रहेगा तो शरीर में खून बहना बंद नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 आप लोग बताइए। फ्यूज का सिद्धांत है, आप लोग बताइए। फ्यूज का सिद्धांत क्या है? 10 का आंसर आप लोग बताइए। चलिए, आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताएंगे दोस्तों। इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्या दोस्तों? विद्युत का उष्मीय प्रभाव। विद्युत का उष्मीय प्रभाव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 आप लोग बताइए दोस्तों। वनस्पति विज्ञान के जनक कौन है? आप लोग बताइए 11 के आंसर। चलिए, आशा करता हूँ कि आप लोग कमेंट बॉक्स में सही आंसर बताए होंगे दोस्तों। इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। थियोफ्रैक्टस। क्या दोस्तों? थियोफ्रैक्टस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों। अगर ये समय पर्याप्त नहीं लगता हो तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए 12 नंबर क्वेश्चन आप लोग बताइए। पौधे का कौन सा भाग श्वसन करता है? पौधे का कौन सा भाग श्वसन करता है? आप लोग बताइए दोस्तों। इन चारों में से कौन सा आंसर सही हो जाएगा? जड़, तना या पत्ती या कोई नहीं? चलिए, आशा करता हूँ कि आप लोग सही बताए आंसर बताए होंगे दोस्तों। इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी क्या दोस्तों? पत्ती। पत्ती जो पत्ता होता है ना तो उसे पत्ती। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए आप लोग बताइए। सिनकोना पौधे के किस भाग से कुनन प्राप्त किया जाता है? आप लोग बताइए दोस्तों। 13 नंबर क्वेश्चन का आंसर दीजिए। इन चारों में से कौन सा आंसर सही हो जाएगा? फूल से प्राप्त किया जाता है, फल से प्राप्त किया जाता है, थने की छाल से या पत्ती से प्राप्त किया जाता है? आप लोग बताइए दोस्तों। चलिए, आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा दोस्तों। क्या? तने की छाल से। तने की छाल से। ठीक है दोस्तों, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 14 नंबर क्वेश्चन आप लोग बताइए दोस्तों। ये है, फर्न पौधा किससे संबंधित है? आप लोग बताइए दोस्तों, फर्न पौधा किससे संबंधित है? चलिए दोस्तों, आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। रेडी क्या दोस्तों? रेडिडोफाइटा। रेडिडोफाइटा से। ठीक है दोस्तों, रेडिडोफाइटा से। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी रेडिडोफाइटा से। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगता हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करें दोस्तों, और वीडियो को लाइक करें। ठीक है दोस्तों, ताकि
अपने अगले दोस्तों को भी मदद हो सके। ठीक है दोस्तों, चलिए आप लोग बताइए 15 नंबर क्वेश्चन के आंसर। धोने के सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है आप लोग बताइए। धोने का सोडा जो हम लोग कपड़ा धोते हैं दोस्तों, ठीक है, आप लोग बताइए उसका सूत्र क्या है, रासायनिक सूत्र। चलिए आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों, Na2CO3। क्या दोस्तों? Na2CO3। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग बताइए। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ स्थित है? दोस्तों मैं सारे क्वेश्चन को एक बार पढ़ता रहूँ ताकि आपको परेशानी ना हो दोस्तों। चलिए आप लोग बताइए आंसर क्या होगा इसका दोस्तों। आशा करता हूँ दोस्तों कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। तिरुवनंतपुरम में। कहाँ दोस्तों? तिरुवनंतपुरम में। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। आप लोग बताइए दोस्तों। चलिए कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? आप लोग बताइए कवकों का अध्ययन क्या कहलाता है? कवक शैवाल ये सब जो होता है ना दोस्तों, इसलिए ये कवक का अध्ययन क्या कहलाता है? चलिए दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको सही आंसर बताए होंगे। इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्या दोस्तों? माइकोलॉजी। क्या दोस्तों? माइकोलॉजी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए सेल्यूलर और मोलिकुलर, ठीक है, सेल्यूलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? सेल्यूलर और मोलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? आप लोग बताइए 18 नंबर क्वेश्चन का आंसर। चलिए दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोग सही आंसर बताए होंगे। इसका ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कहाँ दोस्तों? हैदराबाद में। ठीक है दोस्तों, हैदराबाद में। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि अगला वीडियो आपको पास पहुँच जाए। ठीक है दोस्तों, चलिए सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है? 19 नंबर क्वेश्चन आप लोग बताइए सिक्कों का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों। चलिए दोस्तों आशा करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा और ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग ने सही दिया होगा कमेंट बॉक्स में। ठीक है दोस्तों, चलिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्या दोस्तों? न्यूमिस्टोमिक। क्या दोस्तों? न्यूमिस्टोमिक। ठीक है दोस्तों, चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा। जीव विज्ञान का जनक कौन होता है? लास्ट में बड़ा रोमांटिक क्वेश्चन है दोस्तों। आप लोग बताइए, ये क्वेश्चन सारे लोग को याद होगा। आप लोग बताइए दोस्तों जीव विज्ञान का जनक कौन है? चलिए आशा नहीं पूर्ण विश्वास करता हूँ कि ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग दिए होंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आप लोग बताइए। चलिए इसका आंसर ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्या दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों मैं हमेशा कहता हूँ कि कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। ठीक है दोस्तों, आप लोगों के जैसा मत कीजिए, आप कुछ ऐसा कर जाइए कि आपके जैसा लोग करें। यही मेरा कथन है दोस्तों, मैं हमेशा कहता रहा हूँ और कहता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों तो आप लोग से मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।